गाइस, ये वीडियो है हिप एडजस्टमेंट के लिए, ख़ास करके जो लड़कियां मॉडल जो भी है उसको अलग अलग ट्रीटमेंट करानी होती है, प्लास्टिक सर्जरी ये वो। बट यहाँ पे एकदम नेचुरली ऑर्गेनिक तरीके से डॉक्टर रजनीश कांत सर कर रहे हैं हिप एडजस्टमेंट, और विदाउट एनी पेन, विदाउट एनी सर्जरी। तो हम देख सकते हैं कि रजनीश कांत सर कैसे रिलीफ दे रहे हैं। थैंक यू सो मच।